के खड़ी गांव में तेज आंधी तूफान के कारण एक घर की दीवार गिरकर क्षतिग्रस्त हो गई और इस घटना में तारिक हुसैन पुत्र फियाज अहमद जिसकी उम्र 22 वर्ष और साथ ही एक अन्य युवक भी घायल हो गया। उन्हें राजा सुखदेव सिंह जिला अस्पताल पुंछ लाया गया, जहां डॉक्टर्स द्वारा तारिक हुसैन को मृत घोषित किया गया और दूसरे युवक को हल्की चोटें आई है। PNI के लिए पुंछ से सनी शर्मा की रिपोर्ट। सर हम ऐसे खड़े थे, ऊपर से दीवार थी, दीवार गिरी और मैं खड़ा था, मुझे थोड़ी टांग पे लगी है और उसके ऊपर दीवार गिर के उसकी डेथ हो गई इस वजह से। हम वहाँ नीचे पहले काम कर रहे थे, हम पानी बैठ गए थे, ऐसे बैठे हुए थे तो दीवार नीचे हवा के साथ दीवार गिर गई।